हेलो दोस्तों, मैं गिरीश। हमारे चैनल इजी OTM टेक में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके सामने लाए मैकेनिकल वायर कीबोर्ड। जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ, ये देख लीजिए, ये है रापू कंपनी का आइडिया कार्ड V520 वायर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड जो कि आपके सामने है। दोस्तों आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और दोस्तों क्या बताएंगे दोस्तों इसमें कैसा है और किस टाइप का लुक वाइज है ना। फ्रंट से तो इस टाइप का दिख रहा है, ठीक। और बैक साइड हम देख लेते हैं इसको, जो है इसका बॉक्स इस साइड का। इसमें ये अलग अलग शेड में सारे बटन इसमें दे के रखे हुए हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है। ये कुछ क्लिप दे के रखे है ना, कुछ पिक्चर वगैरह दे के रखी हुई है कंपनी ने, ठीक। तो ये इस तरीके से बता रहा है। तो दोस्तों हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और आपको बताते हैं जो कीबोर्ड कैसा है, किस टाइप का कीबोर्ड है, जो कि एक गेमिंग कीबोर्ड है दोस्तों, है ना। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं ना। दोस्तों ये रहा मैकेनिकल कीबोर्ड, है ना, जैसा कि आपको दिख रहा है V520, जो कि एक गेमिंग कीबोर्ड है ना। देख लीजिए पूरा गेमिंग कीबोर्ड है। तो हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, है ना। तो ये यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। तो इस प्रकार से इसको ओपन कर लेते हैं ना, ये हमने। और इसको इस साइड से, ये हमको इस साइड रख देना है ना। और इस साइड से ये ओपन कर लिया, है ना। ओपन करने के बाद दोस्तों हम इसको भी निकाल लेते हैं। ये सेफ्टी के लिए थर्माकोल जैसी सीट दे के रखी हुई है ना। तो ये रहा रापू कंपनी आइडिया कार्ड का V520। ये इसमें मॉडल लिखा हुआ है, देख लीजिए। V520 मॉडल नंबर है ना। 200 mAh है ना। रेटिंग जो है इसकी 5 वाट की है ना। मेड इन चाइना है दोस्तों, है ना। वायर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड है ना दोस्तों। ये आपके सामने। और इसकी जो बटनों की बात करें तो दोस्तों हम पहले तो ये साइड में रख देते हैं इसका बॉक्स, है ना। और हम उसकी बताते हैं बटनों के बारे में। तो ये देख लीजिए दोस्तों, बटन के बारे में देखिए कितनी, जैसे हमारा टाइपराइटर वगैरह वर्क करता है उसमें ये जो है बटन काफ़ी ऊंचाई पे है, मतलब ये देख लीजिए। और नॉर्मल कीबोर्ड है तो ये गेमिंग कीबोर्ड है, मैकेनिकल कीबोर्ड। ये देख लीजिए बटन जो प्रेस होने में बहुत ही बढ़िया लग रही है, देख लीजिए। और थोड़ा आवाज़ भी करती है। तो दोस्तों ये अलग ही साउंड, इसका जो कीबोर्ड का साउंड है वो भी अलग प्रकार का आएगा। और दोस्तों एक यहाँ पे ये लोगो दे के रखा है, आइडिया कार्ड, है ना। ये कंपनी का जो है लोगो दे के रखा है, ठीक। और दोस्तों इसमें साथ ही हम इसको बैक साइड कर लेते हैं ना। एक तो दोस्तों ये USB केबल देखिए, USB कनेक्ट होके जो कि वर्क करेगा, ठीक। और उसके साथ दोस्तों ये स्टैंड, ये देख लीजिए कि ये स्टैंड दे के रखा। और ये 2 इसमें दे के रखा हूँ ताकि हमारा जो कीबोर्ड हो ये आसानी से मतलब बैठ जाए, है ना। जो कि ये प्रॉपर तरीके से ये मैं रख के बता देता हूँ। ये इस प्रकार से ये बैक साइड में जो स्टैंड दे के रखे हैं, है ना, जो साइड से ये हम इजीली इस तरीके से इसको रख सकते हैं, ठीक है। उसकी जो केबल की लेंथ भी काफ़ी अच्छी है। लेंथ मैं आपको बता देता हूँ, देखिए लेंथ काफ़ी है, मतलब 2-2.5 मीटर से ज़्यादा है, मतलब लेंथ दोस्तों इसकी, इसलिए काफ़ी लंबा है, ठीक है। तो आप सिस्टम को दूर रख के भी इसमें काम कर सकते हैं ना। तो हम इसको पैक कर देते हैं, है ना, क्योंकि वायर्ड काफ़ी बड़ा है इसलिए, है ना। तो ये हमने इसको पैक कर दिया। वायर्ड को फोल्ड कर देते हैं। ये फोल्ड कर दिए दोस्तों हमने वायर्ड। और दोस्तों बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है, आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों चाहे तो आप ऑफलाइन भी परचेस कर सकते हैं आइडिया कार्ड का, जो कि मैकेनिकल कीबोर्ड है, जो कि हमारे ये अपने गेमिंग के लिए काम आता है। और बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है दोस्तों, इसलिए मतलब बटन तो आपको बहुत ही बढ़िया ही देख लीजिए, साउंड के साथ बटन वगैरह सारे वर्क करेंगे। ये बहुत ही बढ़िया ही देख लीजिए, आराम से मतलब जो हमको चाहिए एक प्रकार से जो कीबोर्ड है वो दोस्तों सारी सुविधा इसमें है और इजीली वर्क करेगा। बहुत ही स्मूथ है दोस्तों, ये देख लीजिए स्मूथ है। और सारी जो हमारी उंगलियां हैं जो स्मूथली इस पर वर्क करेगी दोस्तों बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है V520 वायर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि एक गेमिंग कीबोर्ड है
जैसा कि अब दोस्तों, और यहाँ पे इंडिकेशन दिया है, मतलब यहाँ पे एक कंपनी का जो आइडिया कार्ड, रापू आइडिया कार्ड कंपनी है दोस्तों, उसका यहाँ पे एक लाइट का लोगो भी दे के रखा हुआ है, देख लीजिए। ये यहाँ पे लाइट जो इंडिकेट करती है दोस्तों। एक लुक वाइज भी बहुत बढ़िया कीबोर्ड है दोस्तों। आप आसानी से परचेस कर सकते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो दोस्तों लाइक करना, और नए हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। ठीक।